Hello Friends, आज हम Coral Draw X5 में Color Palette Option सिखेंगे Color Palette बनाने के लिए आपकी स्क्रीन के राइट एन साइट में जिस तरह की Color Palette दिये इस तरह की हमें अपनी Color Palette बनानी है तो टूल्स मैन्यू में जाना रहेगा और Palette Editor पे क्लिक करना रहेगा Palette Editor पे क्लिक करिये उस पर click करते हैं आपके सामने इस तरह का dialogue box उपन होगा जिसमें हमें new palette पर click करना है new palette पर click करते ही आपको source location decide करनी रहेगी जैसे हम यहाँ पर source location ले रहे हैं desktop यहाँ पर हम color palette का नाम देंगे जैसे यहाँ पर हम दे रहे हैं my color यहां पर हमने जो भी नाम दिया है और लोकेशन डिसाइड किया वहां पर हमारी color palette store होगी अभी हम यहां पर देख सकते हैं save type में xml और save पर क्लिक करते हैं color palette save हो गई अभी हम open का symbol दिख रही है उस पर क्लिक करेंगे जहां पर हमने save की थी वो location सेलेक्ट करेंगे desktop और हमारी जो color palette का name था जैसे my color था उस पर click करके open पर click करेंगे color palette open हो गई अभी blank है हमें color add करने तो यहाँ पर add color का option दिया है उस पर click करते हैं आपके सामने इस तरह का select color का box आ जाएगा जिसमें आपको जो भी color select करना है select कीजिए जैसे हम यहां से color select कर रहे हैं add to palette पर click करोंगे तो color palette में add हो जाएगा उसी तरह से आप other color select करके one by one सारे के सारे colors आपकी color palette में add कर सकते हो आपकी color palette में add कर सकते हो add to color palette पैलेट से आपको यहाँ से drop down menu में जाके आपको select करनी है तो आप यहाँ से different palette select कर सकते हो आपको यहाँ आप सारी palette दिखा रहे हैं इसमें से अगर आपको कोई color select करना है वन बाई वन आप उस पे click करके add to palette पे क्लिक कर सकते हैं अब देख सकते हैं यहां से हम add to palette पे क्लिक कर रहे हैं तो हमने जो जो color select किये वो automatically palette में add होते जा रहे हैं इस तरह से हम अपने show इसके color palettes बना सकते हैं और अपने पसंद के color select करके palette में add कर सकते हैं जैसे हमने यहाँ से color palette में यह color select करके हम add कर रहे हैं आप देख सकते हो हमने यहाँ पर color palette में सारे colors add कर दिये, अभी हम ok पर click करेंगे, हमने जो color select किये थे वो यहाँ पर आ गए हमने colors add कर लिए, अभी हम ok option पर click करेंगे क्लिक कीजिए अभी हमें color palette देखनी है तो हम window menu में जाएंगे विंडो मेनू में क्लिक कीजिए और उसमें color palette option पे क्लिक कीजिए इसमें आपको यहां दिया open palettes, open palettes option पे क्लिक कीजिए आपकी palette जहां है वह location सेलेक्ट कीजिए जैसे हमारी desktop पे है और palette का नाम my color उस पे click कीजिए और open पे click कीजिए आप देख सकते हो आपकी color palette जो आपने बनाई थी वो आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं अगर आपको other वाली color palette नीचे आप उसको निकालके remove भी कर सकते हो close पे click करोगे तो वो निकल जाएगी इस तरह से color palette एड़ करते हैं thank you